हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल जिंदगी जूम। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए ओरिफ्लेम का लव नेचर ऑरेंज फेस वॉश का रिव्यू। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये है ओरिफ्लेम लव नेचर फेस वॉश। ऑल स्किन टाइप है, ये ऑरेंज फेस वॉश है ये। और इसके एमआरपी की बात करें तो ये 165 का है। 165 में हम लोग को 50 ml का प्रोडक्ट मिल जाएगा। और अगर आप इसे फ्लिपकार्ट से, अमेजोन से या फिर कहीं पर भी ऑनलाइन शॉपिंग से अगर आप इसे परचेस करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको इसमें बहुत अच्छा डिस्काउंट भी मिल जाएगा, क्योंकि अभी जब मैंने देखा था तो ये 151 में फ्लिपकार्ट में मिल रहा था। तो आप देख ले, जैसा भी ऑफर चले और जब सेल लगे तो आप इसे मंगा सकते हैं। एक्चुअली ओरिफ्लेम जो है वो एक स्वीडन की कंपनी है और इसके प्रोडक्ट काफी प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे होते हैं। तो ये फेस वॉश भी उनमें से एक है। ये फेस वॉश बहुत ही अच्छा है। तो अगर हम इसके पैकेजिंग की बात करें तो ये भी अदर फेस वॉश की तरह नॉर्मल ही पैकेजिंग में आता है। ये भी ट्यूब पैकेजिंग में है और इसके कैप को इस तरह से रिमूव करके हम फेस वॉश यूज कर सकते हैं। और अगर इसके फ्रेग्रेंस की बात करें तो बहुत ही लाइट फ्रेग्रेंस है इसकी, बहुत ही अच्छी सी है खुशबू इसकी। लेकिन जब ये जो इसका सिस्टम है कैप वाला, ये मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया। इसमें ऐसा होता है कि ये टिकटॉक वाला जो कैप आता है और उससे प्रोडक्ट आसानी से आप निकाल सकते हैं। इसमें क्या होता है कि जब भी आप कैप ओपन करते हो और बंद करते हो तो इसमें क्या होता है, बहुत सारे प्रोडक्ट यहाँ पर आ जाते हैं और बहुत प्रोडक्ट वेस्ट हो जाते हैं। तो ये चीज एक मुझे पसंद नहीं आई इसमें। तो अब बात करते हैं इसे यूज करने के बाद ये कितना इफेक्टिव है। और देखा जाए तो ये जहाँ इसमें लिखा हुआ है कि ऑल स्किन टाइप है, तो ये बहुत ही अच्छा, ये नॉर्मल टू ऑयली स्किन पे काम करेगा। तो ये कोई भी स्किन टाइप वाले इसे यूज कर सकते हैं। और इसे यूज करने के बाद ये आपकी स्किन को एकदम से रिफ्रेश कर देता है और साथ ही सॉफ्ट बनाता है और एक हल्का सा ग्लो भी ये देता है। तो इस महीने में ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि ये आपकी स्किन पे बहुत ही अच्छा वर्क करता है और बहुत ही इफेक्ट दिखाता है। तो इसे यूज देख रहे हो आप, मैंने इसे लगभग यहाँ आधा यूज कर लिया है। तो मुझे तो ये बहुत ही अच्छा लगा। और अगर इसे रेगुलर यूज करते हैं तो ये इससे स्किन बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट होती जाती है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा ओरिफ्लेम के लव नेचर ऑरेंज फेस वॉश पर फेयर रिव्यू। और अगर आपको ये अच्छा लगा हो और आपने भी कभी इसे यूज किया हो तो मुझे जरूर कमेंट कर बताइएगा। और वीडियो अगर पसंद आया तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। मिलती हूँ फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।